باب المساقات والاجارہ، ایک نیا باب شروع ہو رہا ہے اور بڑا اہم ہے۔ اس باب میں تین مسئلے بیان کیے جائیں گے، مسئلے تین آئیں گے، مساقات، مضارعہ اور اجارہ، اور تینوں ہمارے روزمرہ کے مسائل سے تعلق رکھتے ہیں مارکیٹ کے اندر۔ مساقات پہلے سمجھے، مساقات کا تعلق باغات سے، درختوں سے ہے۔ مساقات کا تعلق کس سے ہے؟ درخت سے، کھجور کے باغات۔ ہمارے برے صغیر میں آم کے باغات ہوتے ہیں، محبوب، آم کے باغات، ناریل کا بھی ہوتا ہے، اس پانی ضرورت پڑتی ہے، اس میں پانی، ناریل، یا موز وغیرہ کے ہوتے ہیں باغات۔ تو دیکھیں کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے، اب تو خیر دنیا بہت ترقی، جہاں بھی چاہے ٹیوب بورنگ کر لیتے ہیں، ورنہ شاید آپ نے دیکھا ہوگا پہلے باغات میں، جیسے آپ کا باغ ہے، باغ ہے وہاں پانی نہیں رہتا تھا، تو آدمی ایک لمبی سے لکڑی لیتا تھا اور دو بالٹی لیتا تھا، اور دونوں کنارے بالٹی لٹکا کے پانی جاتا تھا، ندی وغیرہ میں کہیں بھرتا تھا، اس میں پھر کندھے پلا کر کے اس کے اندر وہ ڈالتا تھا۔ شاید دیکھا ہوگا کچھ لوگوں نے ایسے، اب تو خیر آدمی بورنگ کر لیتا ہے فوراً، لیکن پہلے یہ تھا۔ تو اس کو کہتے ہیں مساقات، یعنی درختوں میں پانی ڈالنا، اس کا بیان، اس کو کیا کہیں گے؟ مساقات، سقیا، سقیا۔ حج میں حج عمر میں جائیں گے تو مکے میں زمزم پر کیا لکھا کر ہے؟ سقیا زمزم، سقیا، مساقات۔ اور ایک ہے مزارعہ۔ مزارعہ کیا ہے؟ زراعت، اس کا اناج اور غلہ کی فصل سے تعلق رکھتا ہے۔ سمجھا رہے ہیں نا؟ ایک تو باغات ہیں، جیسے میں نے کہا کہ امرود کے باغ، آم کے باغات، موز، کیلے، بہت سارے، تو ان کے جڑوں میں پانی بھر بھر کے کنویں سے، بالٹی سے لا کر کے ڈالا جاتا تھا۔ آج ہم کیا کریں گے؟ ہو سکتا ہے کسی کو آپ دے دیں، بھائی دیکھو پانی تم ڈالا کرنا، وہ اپنے پانی کا انتظام کر لیتا ہے، وہاں کہیں ٹیوب ویل سے پانی لا کے اس کی سینچائی کر دیتا ہے، یا اپنا ٹیوب ویل قائم کر لیتا ہے، بہت سارے راستے ہیں۔ تو مساقات کا تعلق درختوں سے ہے، یہ باغات سے، مطلب کیا ہے کہ باغ آپ کا ہے، لیکن آپ ان کو کہہ دیں گے بھائی ٹھیک ہے آپ پانی ڈالیں، اور جو آمدنی ہوگی یا جو پیداوار ہوگی باغ کے پھلوں کی، اس کا اتنا حصہ آپ لے لیں گے، اتنا حصہ میں لے لوں گا۔ آئی بات سمجھیں؟ اس کو کیا کہتے ہیں؟ مساقات۔ آپ کے نہیں سمجھا میرے خیال سے، آپ کے یہاں کس چیز کی فصل ہوتی ہے زیادہ؟ آم تو ہوتا ہے نا، آم، آپ کے آم، آپ نے آم کا باغ لگا دیا ہے، آپ نے گیا پودے، لیکن پانی ڈالنا ہے، آپ یہاں رہتے ہیں، آپ وہاں کسی آدمی کو کہہ دیں کہ بھائی تم پانی ہمارے آم کے باغ میں ڈالو، آم تیار ہوگا تو اتنا آم تمہارا ہوگا، اتنا ہمارا ہے، یا ایسا کرنا آم درختوں پر بیچ دینا، جو آمدنی ہوگی 25,000-10,000، اس میں سے اتنا آپ کا ہوگا، اتنا ہم۔ اس کو کیا کہتے ہیں؟ مساقات، پانی ڈالنا۔ اللہ اکبر، یاد آئی امام زہری جو تھے، امام زہری، لوگ یہ کتنا ضروری ہوتا ہے، ایسے بات سے آپ بات آ گئی۔ امام زہری دن میں حدیث پڑھاتے تھے بیچارے، تھوڑا سا باغ تھا مدینے میں، تو رات کو یا صبح چلے جاتے تھے پانی بھر کے لاتے، اپنے باغ باغ میں پانی ڈالتے تھے۔ طلبہ نے اصرار کیا کہ نہیں ہمیں اور دیر تک پڑھاتے رہیں، تو امام زہری نے کہا بھائی نہیں، میرے پاس ٹائم نہیں، نہیں آپ پڑھائیں۔ تو طلبہ کو پتا چلا، کچھ طلبہ تھے ان کو پتا چلا
कि उस्ताद इसलिए नहीं पढ़ा रहे कि सुबह जाते हैं पानी डालने के लिए। तो तलबा ने कहा आप ऐसा करें कि आप बढ़ाएं, हम फजर के पहले तहज्जुद की नमाज़ पढ़ करके तहज्जुद की नमाज़ पढ़ेंगे, और फजर के पढ़ने से पहले दोनों के दिन में हम लोग जा कर के आपके खजूर का के दरख्त में पानी डाल देंगे। ये है मुसाकात। क्या तय किया कि आप मुझको पढ़ा दिया करें। अल्लाह क्या है ये, अब हमको नागा ना हो और देर तक आप पढ़ाएं, आपके खजूर के दरख्तों में पानी हम डाल देंगे। अल्लाह अकबर। देखा हदीस हासिल करने के लिए क्या क्या करना पड़ता था। आज हम लोगों के लिए टाइम निकालना भी मुश्किल हो जाता है, समझिए ना, टाइम निकालना भी मुश्किल हो जाता है। ये मुसाकात। और है एक मुजारिया, क्या जराअत से, जराअत कहते हैं जो अनाज और गल्ला पैदा होता है, धान है, चावल है, या ज्वार बाजरा, इनको क्या कहा जाता है, जराअत। तो मुजारिया का मतलब जिसको कहते हैं बटाई पर लिख लेना कि जमीन आपकी होगी, खेती और करेगा, हो सकता है बीज भी आपका हो, वो आपस में शर्त लगी जाती है, और वो मेहनत करेगा, वो पानी डालेगा, निगरानी करेगा, देखभाल करेगा, जब फसल तैयार होगी तो आधा हमको दे देना, आधा तुम ले लेना, या दो हिस्से मुझे दे देना, एक हिस्सा तुम ले लेना, जिस पर तय हो जाए। बटाई का मतलब कि बराबर ही बराबर, वो दोनों के रजामंदगी पर है। तो इसको क्या मुजारिया, इसको क्या कहते हैं, बटाई, दो हो गया ना। और एक है इजारा, जरा देखें यहां क्या है, इजारा। मुसाकात समझ में गए, मुजारिया समझ गए, और एक है इजारा। इजारा क्या है, उजरत, मजदूरी, मजदूरी। इसमें किसी को फायदा पहुंचा करके अपनी जात से, अपनी जात से, अपने किसी चीज से फायदा उठा करके आप उससे मजदूरी ले लें, इसको क्या कहा जाता है, इजारा। इसीलिए टैक्सी के ऊपर तो इंग्लिश में क्या लिखा है, टैक्सी, और अरबी में क्या लिखा जाता है, उजरा। क्या लिखा जाता है, उजरा। आप ना पार्टनर हैं ना आपके चीज हैं, वो अपनी गाड़ी से आपको फायदा पहुंचा के जहां आप जाने छोड़ दिया, अब वो आप उसको मजदूरी दे दें जितना उसकी मजदूरी बनती है। तो ये तीन चीजों का बयान होगा, मुसाकात, मुसाकात, मुजारिया और इजारा, ठीक है ना। अब आगे बढ़े। अन इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा अन्न रसूल अल्लाह सल्लम आमला अहल खैबर बिशत्र मा यखरुजु मिन्हा मिन समरिन औ ज़रइन मुत्तफ़क़ुन अलैह। हदीस अब्दुल्लाह इब्न उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, वो रवायत करते हैं, कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने अहले खैबर से मामला किया इस बात पर कि जमीन तुम रख लो, और जमीन की जो पैदावार या भाग के जो पैदावार होंगे इतना तुमको तुम ले लेना, बाकी हमें दे देना। अनेक यहां दोनों चीजें आ गई, मुजारबत भी आ गई, मुजारिया, मुजारबत उजात से है, और मुजारिया रा से है, फर्क है। इसमें तीन दोनों चीजें आ गई, क्यों, देखा बिन समरिन बागात के फलों, और ज़रइन और जमीन की पैदा अनाज और गल्ला। खैबर वालों से नबी अलैहिस्सलाम सामने मुसाकात भी किया और क्या किया, मुजारिया भी किया। क्या है मसला, खैबर मदीने तैयबा से शिमाल की तरफ शाम का जो रास्ता जाता है, एक बड़ी जरखेज
कस्बा है, समझो छोटा तो कोई बहुत बड़ा, आज भी छोटा ही थे, कोई बहुत बड़ा नहीं है, खैबर। वहाँ यहूदी आबाद थे। यहूदी कैसे आबाद थे सुना होगा, इससे पहले भी मैंने कई बार बताया, जब यहूद और नसारा की का झगड़ा हुआ ईसा अलैहिस्सलाम और उनके बाद जब यहूद और नसारा की लड़ाई हुई, फ़ामन ताइफ़ा तुम बनी इसराइल व कफर ताइफ़ा فَأَيَّدْنَا الَّذِينَ آمَنُوا عَلَىٰ عَدُوِّهِمْ فَأَصْبَحُوا ظَاهِرِينَ۔ بنی اسرائیل دو گروہ میں بٹ گئے، کچھ لوگ ایمان لائے، کچھ لوگوں نے کفر کیا، دونوں کی جنگیں ہوئی، تو اللہ نے فرمایا ہم نے غالب کس کو کیا؟ ایمان والوں کو۔ عیسائیوں نے جب یہودیوں کی پٹائی شروع کی تو عیسائی شام وغیرہ سے بھاگے، شام سے لے کر کے उधर रोम तक का जो इलाका था जहाँ ईसाई आबादी थी, भागे वो यहूदी, भागे वहां से। क्यों भागे? अब कहाँ भाग करके जाए? तो अक्सर यहूदियों ने रुख हिजाज का किया। उन्होंने सुना था और पढ़ा था अपनी किताबों में, तौरात, अपने इंजील में, कि आखिरी जमाने में एक नबी पैदा होंगे जिनका नाम मोहम्मद और अहमद होगा। वो अरब में पैदा होंगे ऐसे शहर में जिस शहर में कोई पैदावार नहीं होगी, खाने पीने की चीज़ें बिल्कुल पहाड़ी इलाका होगा, कोई चीज़ पैदा नहीं होगी, लेकिन हिजरत करके ऐसे इलाके में आएंगे जहां खजूर के दरख्त बहुत ज़्यादा होंगे और शहर बड़ा हरा भरा होगा। तो यहूदी भागे, अरब का रुख किया, अरब का रुख किया, और ये सोच करके वो नबी जब पैदा होंगे तो उनसे मिल करके ईसाइयों से पूरा बदला चुका लेंगे, भागे वहां से। तो जब शाम वगैरह से वो चले थे, जहां जहां उनको शक पड़ता कि हिजरत करके ही आएंगे, फिदक पहुंचे, एक छोटा सा कस्बा था, पहाड़ बीते, खजूर के बड़े जबरदस्त बागात थे। यहूदी वहाँ ठहर गए, भाई कहाँ तक जाएंगे, यहीं ठहर जाओ, कहीं भी पैदा होंगे हिजरत करके ही आएंगे। यहूदी उस शहर को आबाद किया, खजूर के बागात माशाल्लाह पहले से बहुत थे और लगाया। वहाँ से चले, काफिला रवा दवा रहा, जहाँ कोई हरा भरा खजूर के बागात वाला शहर नजर आता वहाँ रुक जाते थे। चलते हुए बिल्कुल मदीना से तकरीबन 100 किलोमीटर दूर खैबर जब तक पहुंचे तो देखा पहाड़ भी था, किला ऊपर, किला है पहाड़ ऊपर, वादी है, खजूर के बागात बे इंतहा, जमीन बड़ी जरखेज, गंदुम वगैरह के लिए बड़ी दरखेज जमीन थी। तो यहूदियों का एक गिरोह यहीं ठहर गया, कहां तक जाएंगे? अंदाजा है कि यहीं आएंगे, जहां भी आखिरी नबी पैदा होंगे हिजरत करके यहीं आएंगे, यहीं ठहर जाओ। वहाँ ठहर गए, खूब आबादी बढ़ी उस शहर को, जमीन बड़ी हुई थी, खूब ज़राअत किया, तो दोनों ज़मीनें खजूर के बागात भी और अनाज और गल्ले की ज़राअत भी होती थी, खूब आबाद किया। नबी अलैहिस्सलाम जब हिजरत करके मदीना आए, मदीने के जो यहूदी थे, अब अगर किसी यहूदी को जिला वतन किया जाता तो भाग करके वो यहूदी कहाँ पनाह लेते? खैबर। खैबर में किला है, बादशाह है और बहुत जरखेज ज़मीन है। अगर मुसलमान बाद में हमसे हम पर हमला भी करेंगे तो हम उनका मुकाबला कर लेंगे, ये सोच करके खैबर में आबादी बढ़ती गई। हिजरत के सातवें या छठे साल के आखिर में जब सुलह हुदैबिया हुई, जिसका तस्करा अल्लाह ताला ने सूरते फतह के अंदर किया है, सुलह हुदैबिया के बाद जब नबी अलैहिस्सलाम को मौका मिला कि अब ये कुफार मक्का से 10 साल के लिए मुसालहत हो गई है, लड़ना नहीं है, बेफिक्र हो गए, तो फौरन आपने, क्योंकि जितने यहूदी जाते कहाँ इकट्ठा होते और वहीं से साजिश करते थे, जो यहूदी मदीने में रह गए थे उनको आमादा करते, पीछे हम हैं, तुम मुसलमानों को सुकून रहना,
बराबर उस शैतानी करते रहे। तो नबी अलैहिस्सलाम ने खैबर पर चढ़ाई की, आखिर खैबर फतेह हुआ। जब पूरा खैबर फतेह हो गया तो यहूदियों ने कहा कि या मोहम्मद सल्लम, हम लोग कहाँ भाग करके जाएं। उन्होंने भागना, कुछ तो भागना चाहे लेकिन जा सकते कहाँ सकते, अब जंग के अंदर कैदी बने हुए। अगर आप लोग तो खेती बाड़ी जानते नहीं, मदीना में रहते हैं और आप तो वैसे भी कुछ नहीं जानते खेती बाड़ी, चूँकि मक्के रहने वाले हैं, मुहाजिर भी वैसे वैसे है, खेती बाड़ी के मामले कुछ नहीं। अगर आप ऐसा करें कि मिल्कियत आपको होगी, अब तो हम कैदी हैं, ये खजूर के बागात भी आपके हैं और ये खेती वाली ज़मीन भी आपकी है, अगर आप मेहरबानी करें हम लोगों को यहीं आबाद रहने दें, हमें यहीं आबाद रहने दें, खेतियां हमारी आपकी होंगी लेकिन हमारे हवाले कर दें, हम लोग मेहनत करेंगे, खेती करेंगे, खजूर के बागात सब कुछ करेंगे, जो पैदावार होगी आधा आप ले लीजिए आधा हमारा ले लीजिएगा। अल्लाह अकबर, यहूदियों ने मिस्कीन बन करके ये राय जाहिर की, नबी अलैहिस्सलाम ने कबूल कर लिया, नबी अलैहिस्सलाम ने कबूल कर लिया। उसी का तस्करा यहां है, अब्दुल्लाह बिन उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु रवायत में कि ان رسول الله صلى الله عليه وسلم عامل اهل اهل خيبر خيبر بشطر ما يخرج منها من ثمر, ثمر سے مراد فل فروٹ یعنی درخت, اناج و غلہ, ایک اناج و غلہ جس کو حبہ کہتے ہیں حبوب, اناج و غلہ, اور ایک ہے پھل جیسے کھجور اور بہت سارے پھل۔ तो उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह आप मुझको यहाँ रहने दें, हम रहते हैं। तो समर और ज़रा, समर और ज़रा, समर कहते हैं दरख्त वाले फल और ज़रा कहते हैं अनाज और गल्ला। तो जो बागात में फल निकलेगा या खेतियों में ज़रात में अनाज और गल्ला निकलेगा, आप जितना मुनासिब समझे हमको दे दें, बाकी आप ले आपके यहाँ पहुँचा देंगे, आप ले जाएं। तो नबी अलैहिस्सलाम ने उनकी पर रहम किया और ये उनकी तजवीज़ कबूल कर ली, और बल्कि ज़मीन भी तकसीम कर दी गई थी कि ये तकसीम उमर का मिला है, ये फला का है, ये फला का है, ये फला का है, ये फला का है, चूँकि जंग हुई थी। लेकिन अल्लाह ने सबको हुक्म दे दिया किसके कब्ज़े में रहने दें, मदीने से आगे कौन खेती बाड़ी यहाँ करेगा, वो तजर्बेकार हैं खेती बाड़ी, महारत है वो करेंगे और फसल हम लोग ले लेंगे। और एक रवायत बुखारी मुस्लिम की यहाँ तक है, फसअलू अन युकिरहुम बिहा अला अन यकफूहु अमलहा वलहुम निस्फु समरी। उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम से अपील किया कि हमको यहीं ठहरने दें, हमें यहाँ से निकालें नहीं, हमारे घर हैं, रिश्तेदार हैं, बच्चे हैं, ये सब हमको यहीं रहने दें, और हम खेती बाड़ी का सारा काम करेंगे, वलहुम निस्फु समर, लेकिन पैदावार आधी आपको दे देंगे आधी हम लोग अपने पास रखेंगे, ठीक है ना, बात हो गई, मुजारबत भी हो गई, क्या मुसाकात भी हो गई और मुदारा भी हो गया, मुदारिया। अल्लाह ने शाह फकर रू भी है, लेकिन अल्लाह ने क्या फरमाया, पहली शर्त क्या थी, हमको यहां रहने दें, हमको यहां रहने दें। आने फरमाया नुकिर रुकुम बिहा अला ज़ालिक अशीना, ठीक है आपकी शर्त मंजूर करते लेकिन हमेशा के नीली नहीं, आप अभी रहें जब तक हमारी मर्जी होगी, हम चाहें कि रहने देंगे, वरना यहाँ छोड़ करके आपको जाना पड़ेगा, अब यहाँ एक ही दीन दीन इस्लाम होगा, कोई और दूसरा मजहब नहीं चलेगा,
नहीं समझ आया। उन्होंने पहली शर्त क्या रखी थी, हमको हमारे घरों में न रहेंगे, हम आबाद रहेंगे लेकिन फसल आपको दे देंगे, ज्यादा प्रॉपर्टी सारे खेती जमीन बागत आपके होंगे। आने फरमाया अभी तो हम ठहरने देंगे आपको, मां असीना जब तक हमारी मर्जी होगी, और हम जब चाहेंगे मुनासिब चाहेंगे आपको निकाल देंगे, छोड़ करके जाना पड़ेगा। फकरू बिहा, अब तो मजबूर थे, उन्होंने शर्त कबूल की, ठीक है भाई जब तक आप रहने देते हैं आपकी मेहरबानी होगी, ठीक रहे। हत्ता नबी अलैहिस्सलाम के जमाने तक रहे, हत्ता अजला हम उमर, यहाँ तक कि उमर इब्नुल खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने दौर खिलाफत में यहूदियों को निकाल दिया। कब तक थे, अल्लाह के रसूल का जमाना, अबू बकर का जमाना, उमर इब्नुल खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हु के खिलाफत के भी कुछ अरसे तक रहे, उसके बाद निकाल दिया। कोई वादा खिलाफी तो नहीं की, पहले से तय, देखो ये भी कितना बड़ा एहसान, कितने साल तक, छः में सात में के शुरू में अल्लाह फतेह किया, फिर सात आठ नौ दस, इतना तो अल्लाह सुन ले, उनको छोड़, कभी कोई तकलीफ नहीं। हालांकि इस सिलसिले में कभी उनवानी भी उन्होंने की थी, लेकिन अल्लाह सुन छोड़ रहने दो। भी अबू बकर सिद्दीक का जमाना रहे, आखिरकार उमर इब्न खत्ताब ने जब देखा कि इनसे शर फैल रहा है और कुछ हालात है, उमर फारूक ने निकल जाने का हुक्म दिया, निकल गए। आज वहाँ सारे मुसलमान आबाद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और बहुत अच्छे से काम हो रहा है। वले मुस्लिमिन, और मुस्लिम की रवायत में है, अन्न रसूल अल्लाह सल्लम दफा इला यहूद खैबर, नबी रहस्त्रास्ताम ने खैबर के यहूदियों को दिया नखला खैबर, नखले किस को, नखिल, नखिल बोलते हैं ना, खजूर के बागात भी उनको दे दिए थे। वह अर्दहा, और खजूर के बागात के अलावा और जो जमीनें थीं वो भी उनके हवाले कर दिया था, किस शर्त के साथ, अला अय्या तमिलू तमिलू भी, हाँ उसको इस्तेमाल करें, खेती बाड़ी करें, लेकिन वलहुम शत्रु समरिहा, और बीज अनाज गल्ला पानी खेती के जितने इखराजात होंगे सब उनको खुद बर्दाश्त करना पड़ेगा। अल्लाह ने शर्त रखी कि ऐसा होता है ना कि कभी आपने खेती दे भाई, ठीक है बीज आधा तुम्हारा होगा आधा हमारा होगा, और खेती में खाद डाली जाती है आधा होगा आपको, जो शर्त हो जाए। अल्लाह के रसूल फरमाए नहीं, जो इखराजात फसल के तैयार करने में बागात के तैयार करने में आएगा वो खर्चा खुद तुमको बर्दाश्त करना पड़ेगा, उन्हें कर लिया। वलहुम शत्रु समरिहा, अल्लाह के रसूल फरमाया अगर ये शर्तें पूरी करोगे तो पैदावार, चाहे खजूर हो जाए जमीन, पैदावार का आधा हिस्सा तुम लेना आधा हम लेंगे। हो गई बात, बस इंशाल्लाह मजीद तफसील अगले हफ्ते। अल्लाह ताला हम सबको अल्लाह अपनी किताब और नबी की सुन्नत को सीखने सिखाने और अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। देखिए कितनी कितनी चीज़ें सामने आ जाती, हाँ एक आदमी कभी सीखने सिखाने की कोशिश ना करे, वो भी टाइम पास कर रहा है, और फतवे उन्हें ज़्यादा देते हैं, फतवे भी वही ज़्यादा देते जो कभी दर्स वगैरह में नहीं आते हैं। अल्लाह ताला हिदायत दे। चलो इंशाल्लाह अगले हफ्ते, हाँ कल कल इंशाल्लाह। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु।